आप लोग कमजोरी के बहुत से कारण तो जानते होंगे, लेकिन क्या आप जानते हैं सर्दी में पानी न पीने की वजह से क्या कमजोरी आ सकती है? आइए जानते हैं। हेल्थ एक्सपर्ट्स के मुताबिक सर्दियों में प्यास कम लगने के कारण लोग डिहाइड्रेशन पर ध्यान नहीं देते और पर्याप्त पानी नहीं पीने के इम्यूनिटी कमजोर हो सकती है, थकान बढ़ सकती है और फोकस करने की कठिनाई हो सकती है। इससे त्वचा रूखी व बाल कमजोर हो सकते हैं। जोड़ों में दर्द, अकड़न और पाचन संबंधी समस्याएं हो सकती है। ऐसे फैक्ट्स के लिए लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर करें।